दोस्तों आज की वीडियो में हम देखेंगे, यहाँ पर देख सकते हैं सैमसंग की एलईडी टीवी है जिसका मॉडल नंबर है UA32H4100AR। तो इसमें प्रॉब्लम क्या आ रही है वो मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। ये पावर लगाई, कस्टमर का कहना है कि इसमें हमारी आवाज़ आ रही है। यहाँ पे स्टैंड बाय रैज देख सकते हैं, ये हमारा जो स्टैंड बाय रिलीज होता है सैमसंग का, उस तरीके का यहाँ पे एक साउंड क्रिएट हो रहा है। फिर से सुनाता हूँ मैं। यहाँ पे दे देते हैं, यानी ये चालू हो चुकी है और इसमें साउंड भी हमारा ओके है। जो प्रॉब्लम है वो है यहाँ पे बैक लाइट की, क्योंकि यहाँ पे हमने यहाँ पे देते हैं बैक लाइट हमारी नहीं जल रही है, क्योंकि मैंने यहाँ पे अपना फ्लैश जला करके देखा, इसमें जो ग्राफिक है वो हमारा बन रहा है। तो देखते हैं कि बैक लाइट की लाइटें ख़राब है या हमारा ड्राइवर सेक्शन ख़राब है। तो दोस्तों वीडियो में बने रहें। अगर चैनल में फर्स्ट बार हैं तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो अच्छी लगती है वीडियो को लाइक कर देना। तो ये काफ़ी पॉपुलर मॉडल है सैमसंग का। इससे पहले भी मैंने एक सैमसंग की जो बैक लाइट थी उसको चेंज करने की वीडियो तो नहीं बना पाया, लेकिन उसमें ख़राबी क्या थी कि बैक लाइट की ख़राबी थी, उसकी वीडियो मैंने बनाई हुई थी। तो मैं जल्दी से इसे खोल लेता हूँ और उसके बाद आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे मैंने सारे स्क्रू खोल लिए हैं। यहाँ पे देख सकते हैं मॉडल। तो यहाँ पे ये रहा इसका पावर सप्लाई और ये रहा हमारा मेन बोर्ड। जो हमने काम करना है, या तो हमारे इस सेक्शन से प्रॉब्लम हो सकती है या हमारा जो बैकलाइट की तरफ को हमारा जा रहा है इसकी बैकलाइट, उसके तरफ को काम हो सकता है। तो हम यहाँ पर चेक कर लेंगे कि जो हमारे वोल्टेज हैं वो हमारे जनरेट हो रहे हैं या नहीं, या हमारा पीछे के साइड में प्रॉब्लम है। तो हम यहाँ पर आ चुके हैं, तो मैं इसको कर लेता हूँ यहाँ पर ग्राउंड। देखते हैं ये पिन मैंने ग्राउंड कर ली और उसके बाद मैं पावर दूंगा। और यहाँ पे देखते हैं ये हमारा बैकलाइट का कनेक्टर है और जो इसका दिया हुआ है इस कनेक्टर का डाटा शीट वो हमें यहाँ पे दी हुई है, ये देख सकते हैं। और ये कॉइल रहा हमारा, यहाँ पे हमें जो डायोड है ये बैकलाइट के टाइम पे जैसी चालू होगी तो हमको यहाँ पे वोल्टेज मिलेगा 70-80 वोल्टेज मिलेगा। अगर बैकलाइट नहीं जल रही है तो वोल्टेज हमारा कुछ ज़्यादा हो सकता है, लेकिन हमारा वोल्टेज यहाँ पे मिलना चाहिए। तो मैं इसको यहाँ पर लगा लेता हूँ और ये मैंने पावर दे दी, ये पावर दे दी। और यहाँ पे मेरा वोल्टेज इंक्रीज मिल रहा है, इस पर देखेंगे तो यहाँ पे भी होना चाहिए ये। और ये मेरा प्राइमरी सेक्शन है और ये मेरा आउटपुट का है। यहाँ पे दे देते हैं 12 वोल्ट, जो कि सैमसंग की टीवियों में ज़्यादातर 13-13.5 वोल्ट होता है, यहाँ पे ये देख सकते हैं। और मेरा ये 32 वोल्ट है, जो कि 32 वोल्ट मेरा यहाँ पे बूस्ट होने के बाद ये वोल्टेज बढ़ जा रहा है, क्योंकि ये चॉपर हमारी 2 सप्लाइयाँ निकालेगा। यहाँ पर लिखा हुआ है देख सकते हैं 13 वोल्ट, यहाँ पे 13 वोल्ट आउट कर रहा है। और बाकी ये हमारे बैकलाइट के लिए यहाँ पे वो दिया हुआ है। तो हमें पता चल गया कि हमारी जो फॉल्ट है वो हमारे जो बैकलाइट है पीछे उसमें है। तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा ये बोर्ड खोल लेता हूँ और फिर मैं दिखाता हूँ। तो यहाँ पे अब हम इसका पैनल अलग करेंगे।
उसके लिए हमने इसका जो फ्रंट वाला प्लास्टिक का होता है चारों साइड, उसको हमने यहाँ पर निकालना होता है। और इसको निकालने के लिए हमको यहाँ पे से इस तरीके से खींचनी होती है डिस्प्ले। मैं दिखाता हूँ आपको। तो यहाँ पे हम इसको निकाल के साइड रख लेते हैं। बाकी इसको भी निकाल देते हैं यहाँ पर। यहाँ से हमने इसको खोलनी है, इस तरीके से निकालना है ऐसे। तो मैं इसको घुमा करके निकालता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं ये मेरा लॉक निकल गया है। इसी तरीके से मैं चारों साइड से निकालता हूँ, फिर मैं दिखाता हूँ। उसके बाद यहाँ पे हमें LVDS का भी कनेक्टर खोलना पड़ेगा। अब हमने यहाँ पे से ये स्ट्रिप को निकालनी है। तो मैं इसे निकाल लेता हूँ और फिर दिखाता हूँ। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं इसमें दो हमारा स्किलर पीसीबी को एक साथ जोड़ा हुआ है
तो मैं इसको भी यहाँ पे निकाल लेता हूँ। ये रहा हमारा कनेक्टर जो दोनों को एक साथ जोड़ा हुआ है। और बाकी ये हमारा इस लॉक में फंस रहा है कहीं पे, तो मैं चेक करता हूँ कि ये लॉक हमें कहाँ से हटाना है और फिर मैं करके दिखाता हूँ। तो अब हम इसका पैनल उठाएंगे। यहाँ पे ये देख सकते हैं, और कहीं साइड में रख देता हूँ इसे मैं। बाकी ये रहा इसका फिल्म। इसके अंदर से देख सकते हैं आवाज़ भी आ रही है। जो एलईडी बल्ब के ऊपर के ग्लास होते हैं वो भी हमारे यहाँ पर उखड़े हुए हैं। तो इनको निकालने के लिए भी लॉक लगे होते हैं हमारे। तो ये रहे, देख सकते हैं कैसे काले दिख रहे हैं हमें डार्क से। मैं नज़दीक से दिखाता हूँ। यहाँ पे ये लाइन ही पूरी काली दिख रही है। ये थोड़ा ठीक है। ये जो मैं कह रहा था, देख सकते हैं बल्ब उखड़े होंगे, ये हमारे उखड़े हुए हैं। तो हमको इसी को ही चेंज करना है, बैक लाइट को।
एक इसमें लगा है, 2 इसमें, एक इसमें। तो हम कोशिश करते हैं यहीं से निकालने की। ये मेरा टूट गया। तो यहाँ पे ये लगी हुई है मेरी बैक लाइट। तो मुझे यहाँ पर तीनों ही स्ट्रिप यहाँ पर चेंज करनी पड़ेगी। तो मैं इनको निकाल लेता हूँ फटाफट। देख सकते हैं इसमें कनेक्टर लगा हुआ है। मैं नज़दीक से दिखाने की कोशिश करता हूँ। इसको इस तरीके से पुश करेंगे और बाहर को खींचेंगे तो ये निकल जा रहा है इजीली। तो ये मेरे पास तो है नहीं, मैं ज़रा शॉप पे जा कर के इसको मैं चेक कर लेता हूँ, लेके आऊँगा, फिर मैं सारे चेंज करूँगा। तो इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट पार्ट में हम देखेंगे किस तरीके से यहाँ पे इसको चेंज करते हैं। तो दोस्तों वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। फेसबुक पेज में देख रहे हैं तो वहाँ पर फॉलो कर देना। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने इसके जो LED है तीन के तीनों निकाल लिए यहाँ पर, और इसके जगह में यहाँ पर देख सकते हैं ये नई वाली इसके साइज़ की तो नहीं है ये, क्योंकि मार्केट में ये अवेलेबल नहीं है। और जो इसका लॉक सिस्टम था जहाँ से हम इसको पावर देंगे वो भी जैक सिस्टम है। और यहाँ पे हमने है तो जैक के सिस्टम, लेकिन वायर को जंपर करना पड़ेगा। यहाँ पे देखो पॉजिटिव और निगेटिव हमें दिया हुआ है। एक चीज़ मैं और बता दूँ, यहाँ पे इसके बल्ब काउंट करने होते हैं 1 2 3 4 5 6 7। इसमें भी 7 हैं, 2 3 4 5 6 7। इसके बाकी हम बोल्ट भी चेक करने होते हैं कि कितने बोल्ट का है ये। यहाँ पे ये मेरा एक 3 का है, ये जो पुराना वाला था ये। तो मैं ये जो लाया हूँ इसको भी 3 ही के हिसाब से लाया हूँ। यहाँ पे लिखा हुआ है देख सकते हैं 3 वोल्ट। ये आपका 6 वोल्ट में भी आएगा, तो यहाँ पे 3 वोल्ट में है तो 3 ही वोल्टेज का लगाएं, क्योंकि वहाँ पे नहीं तो वाटेज प्रॉब्लम करेगी। और पुराने वाले पे कहीं पे ऐसा लिखा नहीं है वोल्टेज, मैं देखता हूँ। तो पुराने वाले पे हमारा वोल्टेज तो नहीं लिखा हुआ है, कुछ यहाँ पे कोड दिए हुए हैं, वोल्टेज नहीं है। तो इसको मैंने किस तरीके से लगा रखा है यहाँ पे मैं दिखाता हूँ। यहाँ पे इस तरीके से हमने फंसाना है, ये देख सकते हैं, ये मैंने फंसा दिया। ये मेरे फंस गए हैं। और साथ में मेरे जो बल्ब हैं वो भी मेरे कुछ हटे हुए हैं, ये देख सकते हैं। सीध से कुछ हटे हुए हैं, हल्के, ज़्यादा नहीं, थोड़े बहुत, तो इतना चलेगा। तो मैंने क्या करना पड़ेगा, इसको इसके साथ फिक्स भी करना पड़ेगा, क्योंकि जब ये गर्म होंगी, जब ये जलेगी तो गर्म होगी, तो ये पूरा पैनल है जो स्टील का, ये मेरा क्या करेगा, हीट सिंक का काम करेगा और इसको जल्दी ख़राब होने से बचाएगा। तो ये यहाँ पे अनफिट है, तो इसको मैंने प्रॉपर्ली इसमें टाइट करना पड़ेगा।
तो मैं सब फिटिंग कर लेता हूँ, इधर की वायरें वायरें सब कनेक्शन कर लेता हूँ और उसके बाद मैं यहाँ पे दिखाता हूँ। तो दोस्तों जैसे कि देख सकते हैं ये है पार्ट 2। पार्ट 1 में हमने किस तरीके से पैनल को खोलना है और कैसे कैसे सावधानी रख के मैंने सारा यहाँ पे देख सकते हैं खुला हुआ मेरा पड़ा हुआ है। उसके बाद जो स्ट्रिप निकली थी वो कुछ इस तरीके की थी जो कि हमारी मैच भी नहीं खा रही थी, और उसकी जो सेटिंग मैंने बैठाई हुई है यहाँ पे देख सकते हैं। ये देख सकते हैं निगेटिव है जो ये इसका, वो इधर निगेटिव पे जोड़ा है, पॉजिटिव पॉजिटिव पे, निगेटिव निगेटिव, पॉजिटिव पॉजिटिव पे। तो मैं यहाँ पर आपको कुछ और चीज़ भी दिखाता हूँ। यहाँ पे ये देख सकते हैं, यहाँ पे ये देख सकते हैं कुछ पिने हैं यहाँ पे, माइनस प्लस है जो ये इस वाले पट्टी में जा रही है, यहाँ पे जा रही है ये माइनस प्लस, और माइनस प्लस सेकंड वाला, माइनस प्लस इधर थर्ड वाला यहाँ पे देख रहे हैं। यानी मेन बोर्ड से जो है बैकलाइट सेक्शन से वो हमारी सेपरेट आ रही हैं यहाँ पे, ये देख सकते हैं सेपरेट आ रही हैं। और मैंने ये लगा ली हैं यहाँ पे, मैंने जो देखते हैं टाई बांधी हुई है, और बाकी मैं इसको अभी फिक्स भी करूँगा। अब मैं इसको एक बार पावर दे के देखता हूँ। यहाँ पे मैं इसमें पावर देता हूँ और उसके बाद हम देखेंगे कि हमारी जो बैकलाइट है वो जलेगी या नहीं जलेगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं बैकलाइट हमारी जल चुकी है, और मैं इसको अभी सामने से भी दिखाता हूँ आपको। ये देख सकते हैं अच्छे तरीके से यहाँ पे वर्क कर रही है। यहाँ पे जो ब्राइटनेस काफ़ी अच्छी है, अच्छे तरीके से यहाँ पे ये चल रही है। तो मैं इसको निकाल लेता हूँ। यहाँ पे ये मैंने निकाल ली, और अब क्या करूँगा मैं, इसको मैंने खास करके सेट करना है मैंने टाई तो बांध ली है, बाकी मैं फेविक्विक का भी यूज करूँगा ताकि इसके साथ प्रॉपर दबे रहे, और जो इसकी हीटिंग है वो पूरे पैनल में, बैक पैनल में हमारी शिफ्ट हो जाए। तो वीडियो में बने रहें, मैं आगे दिखाते रहता हूँ। तो यहाँ पे अब हम इसकी फिटिंग बैठाएंगे। देख सकते हैं आपको इस तरीके से कट करके बैठाने होंगे यहाँ पर। ये यहाँ पर टूट गया है।
क्योंकि मैंने यहाँ पर टाई बैठा दी थी, तो इस वजह से ये बैठना थोड़ा टफ हो रहा है। ये देख सकते हैं। और ये हमारा कड़क भी हो चुका है, टूट जा रहा है, तो मेरे सारे टूट गए हैं। तो यहाँ पे देखते हैं फाइनली मेरा बैठ चुका है। तो यहाँ पे ये मैंने लगा दिया है, और अब हम लगाएंगे इसके ऊपर वाला ये वाला कवर। देख सकते हैं मेरा ये वाला भी पैनल बैठ चुका है। अब हम इसके ऊपर जो इसका पैनल होता है डिस्प्ले उसको बैठाएंगे। यहाँ पे ये लॉक होते हैं, ये मेरे लग चुके हैं अच्छे तरीके से। ये रही मेरी डिस्प्ले। उसके बाद बैठाएंगे हम इसके ऊपर के पत्ते को। ये मेरा लग चुका है, इसके नीचे से सब हम क्लियर कर देंगे।
इसके बाद हम लगाएंगे इसको यहाँ पे। यहाँ पे प्रॉपरली बैठ चुका है। बाकी अब मैं देता हूँ इसको पावर दे दिया है तो यहाँ पर आ गया है नो सिग्नल चेक यूर केबल कनेक्शन। तो काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पर वर्क कर रही है। तो यहाँ पे देख सकते हैं फाइनली हमारी डिस्प्ले आ चुकी है और कोई प्रॉब्लम नहीं है। बैकलाइट ओके होने के बाद यहाँ पे ये इस तरीके से दिखता है। तो दोस्तों ये वीडियो में इतना ही, बाकी मिलते हैं किसी अगली वीडियो में।